सर्दी के मौसम में जुकाम और खांसी की समस्या आम होती है। ठंड के मौसम में लोगों को सूखी खांसी के बजाय बलगम वाली खांसी की समस्या ज्यादा होती है। इस तरह की खांसी में व्यक्ति को खांसी तो आती ही है, साथ ही बलगम या म्यूकस भी आता है। बलगम वाली खांसी होने पर सीना भारी लगता है और छाती में जकड़न महसूस होती है। यह खांसी आपको सुबह के समय ज्यादा परेशान कर सकती है। आमतौर पर सीने में बलगम के ज्यादा जमा हो जाने के कारण ऐसी समस्या होती है। इसी के कारण नाक से पानी या म्यूकस भी निकलने लगता है। इन सामान्य समस्याओं में दवा का सेवन करने से बेहतर है कि आप कुछ घरेलू उपाय अपनाएं जो प्राकृतिक होने के कारण नुकसानदायक भी न हैं। सीने को भाप से सेकें। सीने की जकड़न और खांसी की समस्या में गर्म भाप बहुत फायदेमंद होती है। इससे नाक का रास्ता खुल जाता है और सांस लेने में होने वाली परेशानी दूर हो जाती है। इसके लिए एक बड़े बर्तन में पानी को ढककर खूब गर्म कर लें ताकि बर्तन में ढेर सारी भाप बन जाए। अब एक तौलिए को सिर के ऊपर डालकर खुद को ढकें और बर्तन का ढक्कन खोलकर पानी के भाप को सीने और नाक पर लें। अगर आपके घर में थोड़ा सा पिपरमिंट हो या यूकलिप्टस का तेल हो तो उसे इस पानी में डालें। ये सादे पानी की अपेक्षा ज़्यादा फायदेमंद होगा। अदरक की चाय पिएं। खांसी जुकाम की समस्या में अदरक की चाय एक बेहद आसान घरेलू नुस्खा है। पुराने समय में दादी नानी इसी नुस्खे से सर्दी की इन आम समस्याओं को ठीक कर लेती थी। अदरक में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। इसमें एंटीबैक्टीरियल एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं। इसके अलावा अदरक में मौजूद खास एंटीऑक्सीडेंट जिंजरॉल शरीर की रोग प्रतिरोधक बढ़ाता है। खांसी जुकाम की समस्या होने पर आप एक पैन में पानी गर्म करें और इसमें आधा चम्मच चाय पत्ती डालें और एक छोटा टुकड़ा अदरक कूटकर या काट कर डालें। इसे 5 मिनट तक पकाएं और फिर गर्मा गर्म पिएं। आप चाहें तो इस चाय को बनाते समय 5 से 6 तुलसी की पत्तियां डाल सकते हैं और मिठास के लिए 1 चम्मच शहद मिला सकते हैं। शहद का करें इस्तेमाल। सीनों से आधे घंटे पहले 1 या 1.5 चम्मच ऑर्गेनिक शहद खा लें। इससे भी आपके सीने में जमा कफ निकल जाएगी और खांसी की समस्या से जल्द ही राहत मिल जाएगी। शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इसलिए ये बैक्टीरिया को मारता है और शरीर को डिटॉक्स करता है। असली शहद खाने से आप सर्दी जुकाम और खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा हाशमी.com चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।